with your common name lives on. और वो बहुत गंदा बच्चा है और मैं आज आपको हेडशॉट मारूंगा क्योंकि मैं राजस्थान का दोस्त हूँ। तेरे को आवाज अपने भाई से मिल करूंगा। मैं इसके 1 मिनट के बाद मैं भाई से मिल करूंगा। जब तक मेरी बात 1 मिनट तक पहुंच जाए फिर मैं भाई से मिल करूंगा। अपनी आखिर में मैं फेस से मिल करूंगा। और गाइस अब मेरे हेडशॉट इसको हेडशॉट के बाद आप क्या बताएंगे? Double kill. ये कितना है जो भी बात कर और ये हम MVP नहीं बने कि अभी कमेंट समी ना करने आ रहे। ठीक है ये जल्दी सारे बच्चे तुम तो उनसे बनना चाहिए। आजा बोलो तुमसे भैया। दी मैं बोलता ए भाई कोई छोड़े हमने वॉइस रिवील कर लिया आपसे। हम गुजारिश करते हैं आप हमारी वॉइस ना चुनिए। वॉइस सब्सक्राइब कर लो। ओके गाइस मैंने अपना फेस रिवील कर दिया है और ये आप देख सकते हैं ये बच्चे हैं आज इनको नहीं First blood. Double kill. Double kill. और ये हमने किस तो लाए बंदों से अभी हम ओके सही है यार सही है आराम से करें हेलो गाइस आप कैसे हैं? आप मेरा नाम हेलो गाइस आज मैं AW से 5 कितने किल को शाबान AW की मांगी क्या मालूम मैं तो अभी भी हम नहीं बने। अब मैं एक काम कर लूंगा पहले तालू को मार लूंगा। हम का था